फ्रेंड्स, ये है पिज्जा बेस। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट पिज्जा बेस ये बन के आया है और ये सॉफ्ट सा पिज्जा बेस मैंने माइक्रोवेव में बनाया है। तो चलिए देख लेते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हमें 1/3 कप गुनगुना पानी डालना है। इसमें हम 1 टीस्पून शक्कर डाल के मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें 1 टेबल स्पून एक्टिव ड्राई ईस्ट डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर ईस्ट को एक्टिव होने के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ईस्ट काफी अच्छे से एक्टिव हो चुका है। अब इसे हम एक बड़े बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे। साथ ही हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून मेल्टेड बटर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें 1 कप मैदा डालेंगे और आधा चम्मच नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अभी हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, पहले इसे ही हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो मैदे की जगह गेहूं आटे का भी यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये काफी अच्छे से मिक्स हो चुका है। फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालकर अच्छे से एक डो बना लेंगे। इसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से गूंदना होगा, तभी हमारा पिज्जा बेस भी सॉफ्ट बनेगा। अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा और ले लें और इसे 5 मिनट तक का अच्छे से गूंद लें। अगर आपको आटा बहुत ज्यादा गीला लगे तो आप थोड़ा सा मैदा डालकर इसे अच्छे से गूंद सकते हैं। डो बहुत ही अच्छे से गूंद जाए तब हम इसमें 1 चम्मच ऑयल डालेंगे और इसे डो के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डो को हम इस तरीके से राउंड शेप दे देंगे और इसे क्लीन शीट में रैप करके 30 to 40 मिनट के लिए फर्मेंट होने के लिए रख देंगे। आप यहाँ क्लीन शीट की जगह किचन टॉवेल को भी ढक के रख सकते हैं। 30 to 40 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं डो एकदम डबल हो चुका है। इसे हम दोबारा से नीट कर लेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए हम इसे नीट करेंगे। फिर इसमें हम मैदा डस्ट करेंगे। डो को ऐसा शेप दे देंगे और नाइफ की हेल्प से 2 इक्वल साइज में डिवाइड कर लेंगे। अब हम एक डो लेंगे, उसमें थोड़ा मैदा डस्टिंग करके इस तरीके से राउंड शेप देंगे। इस तरीके से क्रैक फ्री राउंड शेप देना है हमें। थोड़ा थोड़ा मैदा डस्टिंग करते हुए इसे फ्लैट कर लेंगे। यहाँ मैंने माइक्रोवेव सेफ प्लेट लिया है, इसमें बटर ग्रीस करके थोड़ा मैदा डस्टिंग कर लिया है। अब हम एक डो को प्लेट में रखेंगे और फिंगर की हेल्प से इसे राउंड शेप दे देंगे। साइड्स को हमें थोड़ा मोटा रखते हुए ही शेप देना है। आप देख सकते हैं ये बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। सेंटर के कंपैरिजन में हम साइड्स को थोड़ा थिक रखेंगे, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा होगा। अब हम फोर्क की हेल्प से होल्स बना लेंगे, जिससे ये सेंटर से फूलेगा नहीं। अब इसे क्लीन शीट में रैप करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसके क्लीन शीट को हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फुल के सेट हो गया है। तो चलिए अब इसे हम माइक्रोवेव में कुक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे आप तवे में या फिर OTG में भी बेक कर सकते हैं, पर मैं इसे आज माइक्रोवेव में ही कुक करूंगी। अब हम माइक्रोवेव में हाईएस्ट पावर में 1 मिनट का टाइमर सेट करेंगे और बस स्टार्ट बटन प्रेस करेंगे। बस 1 मिनट में ही ये पिज्जा बेस बनकर रेडी हो जाएगा। इस पिज्जा बेस को हम 2 से 3 दिन तक फ्रीजर में रखकर यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं पिज्जा बेस कुक हुआ है या नहीं। वाओ, आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। इसे हमने 80% कुक किया है। बाद में हम चीज और वेजिटेबल डाल के इसे 20% और पका लेंगे। आप देख सकते हैं पिज्जा के साइड्स काफी अच्छे से पक चुके हैं और काफी सॉफ्ट पिज्जा बनके रेडी हो गया है। कोई कहेगा ही नहीं कि इसे हमने माइक्रोवेव में सिर्फ 1 मिनट में ही पकाया है। फ्रेंड्स, इसी बेस का यूज करके मैंने ये पिज्जा बनाया है। इस पिज्जा को भी मैंने माइक्रोवेव में बनाया है। इस वीडियो का लिंक भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। वीडियो अगर यूजफुल रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।